नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बेसन का हलवा बना के दिखाने वाली हूँ, जो कि सर्दियों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। अगर आपको खांसी है जो दवाई से भी ठीक नहीं हो रही है, तो रात को सोते समय इसका सेवन करें। इससे आपको 100% लाभ मिलेगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करती हूँ। जो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। फ्रेंड्स, हलवा बनाने के लिए हमें इन सभी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। ये चीज़ें कितनी मात्रा में लेनी है मैं आज आपको इसके बारे में बता देती हूँ। हमने एक कटोरी बेसन ले लिया है, एक कटोरी भर के हमने चीनी ले ली है। चीनी आप अपने स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। हमने एक कटोरी घी ले लिया है। अब फ्रेंड्स, हम इसमें ड्राई फ्रूट डालने के लिए ले लेते हैं। ये मैंने साइड में ड्राई फ्रूट रख लिए हैं जो गार्निशिंग के लिए काम आएंगे। तो फ्रेंड्स, हमने कढ़ाई रख दी है गैस पर। स्टार्ट करते हैं अपनी गैस को और थोड़ी देर के लिए इसको गर्म कर लेते हैं कढ़ाई को। आप ऐसे चेक कर सकते हैं कि कढ़ाई गर्म हो गई है या नहीं। फिर डालेंगे हम इसमें बेसन। तो चलिए डालते हैं इसमें बेसन। फ्रेंड्स, इसको लो फ्लेम पर ही डालना है ताकि हमारा बेसन जल ना जाए। अब धीरे धीरे इसको हिलाते रहेंगे लो फ्लेम पर ही। देखिए, हमारा बेसन लगभग ब्राउन हो गया है। इसकी खुशबू भी आपको अच्छे से आनी शुरू हो जाएगी। तब हम इसमें घी डाल देंगे। घी डालने के बाद भी आपको इसको थोड़ी देर पकाना है ताकि घी इसमें अच्छे से रच जाए। घी डालने के बाद बेसन थोड़ा सा फूलने लगेगा। आपको यहीं देखने पर मिल जाएगा कि हमारा कितना अच्छा घी इसमें मिक्स हो गया है। अब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। देखिए कितने अच्छे से पेस्ट बन गया है इसका। चीनी डालने के बाद भी इसको ऐसे हिलाते रहिएगा आप, ताकि हमारा बेसन जल ना जाए। मिक्स कीजिएगा आप इसको अच्छे से। हमारी चीनी अभी इसमें घुल रही है। देखिए अच्छे से इसका रंग भी ब्राउन हो गया है। कितना अच्छा कलर आ रहा है इसमें। अब फ्रेंड्स, हम इसमें एक कटोरी पानी डाल देंगे। आपको ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। एक कटोरी भर के काफ़ी है इसमें डालने के लिए। अब धीरे धीरे करके इसको चलाते रहें, लो फ्लेम पर ही चलाते रहें। देखिए फ्रेंड्स, हमारे हलवे का कलर कितना अच्छा आया है। ये पककर बिल्कुल तैयार हो गया है। ये खांसी के लिए एक दवाई के रूप में काम करता है। अब इसके बाद हम इसमें 1 चम्मच घी डालेंगे, जिससे हमारे हलवे में चमक सी आ जाएगी। इसको मिला लीजिए आप अच्छे से। देखिए हलवे का कलर कितना अच्छा हो गया इसको डालने से। फ्रेंड्स, आप भी इसको इसी तरह से ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, हमारा हलवा रेडी हो गया है। अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं। देखिए कितनी कंसिस्टेंसी अच्छी आ रही है इस हलवे की। तो चलिए शुरू करते हैं इसको प्लेट में डालना। फ्रेंड्स, अब हमने अपना हलवा प्लेट में डाल लिया है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में। फ्रेंड्स, इसे देखकर मुझसे तो अब रहा नहीं जा रहा है, मेरे मुंह में पानी आ रहा है। मैं तो चली इसको टेस्ट करने। आप भी घर में इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो जल्दी ही मिलते हैं नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।